नेक्स्ट टॉपिक हम डिस्कस करते हैं, दैट इज एल्कोहलिज्म। ये रिलेटेड है जनरल स्टडी। नेक्स्ट टॉपिक हम डिस्कस करते हैं एल्कोहलिज्म। ये रिलेटेड है जनरल स्टडी टू के साथ, जनरल स्टडी टू सोशल जस्टिस के साथ रिलेटेड है। एल्कोहलिज्म या कोई ड्रग एडिक्ट होता है या टोबैको का एडिक्ट होता है, उसको हम सब्सटेंस एब्यूज कहते हैं। क्यों सब्सटेंस एब्यूज? बिकॉज अभी मैं वर्क कर रहा हूँ, मेरा माइंड मेरे बॉडी को डायरेक्ट कर रहा है एंड बेस्ड ऑन डैट मैं वर्क कर रहा हूँ। बट अगर मैं ड्रग्स ले लूंगा, एल्कोहल कंज्यूम करूंगा, तो मैं उसके इन्फ्लुएंस में वर्क कर रहा हूँ। तो डैट सब्सटेंस इज एब्यूजिंग माई बॉडी, मेरे बॉडी को नुकसान पहुंचा रहा है। आउटलाइन क्या है? सो रीसेंट इवेंट, पंजाब के अंदर हूच ट्रेजेडी, इलिक्ट लिकर ट्रेजेडी, और उसको स्पूरियस लिकर कह सकते हैं। रीजन क्या है? एल्कोहलिज्म से प्रॉब्लम क्या होता है और एल्कोहलिज्म के प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हम कैसे निकाल पाएंगे? सो ये वीडियो है उसके रिलेटेड, इसको हम देखते हैं एंड देन आगे प्रोसीड करेंगे। At least 112 people have died in Punjab after consuming spurious liquor. The worst affected districts are Tarantaran, Batala and rural Amritsar. A majority of those who have been affected are said to be Dalits working as farm laborers. The chemical analysis of the seized spurious liquor has shown that denatured spirit used in the paint and hardware industry had been distilled by adding water and other chemicals and sold as country-made liquor at cheap prices. This mixture of denatured spirit released methanol, which upon consumption changed into formic acid and killed over 100 people in the span of 4 days. Many others who consumed the spirit have suffered partial blindness, giddiness, difficulty in breathing, and have been admitted to hospitals. Around 37 people have been arrested in this case so far. Additionally, 187 people have been arrested in raids conducted across the state on units which were either selling, procuring or manufacturing illicit liquor. Owner of a paint store in Ludhiana, Rajiv Joshi, was nabbed earlier this week. According to the police, Joshi is responsible for triggering the chain of events. Joshi disclosed to the police that he had supplied 3 drums of methanol, which were used to brew spurious liquor. Among the others who were arrested are one Balvinder Kaur and her 2 relatives, Triveni, also known as Pradhan, and Darshan Rani, also known as Forjan. Balvinder Kaur's husband, Jaswant Singh, is one of the 112 people who died in this tragedy. Jaswant Singh and Balvinder Kaur were known to be notorious suppliers of illicit liquor in Amritsar and neighboring villages in the past as well. According to a report published in the Indian Express, Jaswant Singh was rounded up by the Punjab police in early May and booked under Excise Act for illicit liquor trade, but he was released on bail a few days later and resumed his trade. Indian Express also reported that hours before her arrest, Triveni Chauhan escorted Additional Deputy Commissioner of Gurdaspur, Tajinder Pal Singh Sandhu, and the Batala police team to the houses of several victims. Chauhan reportedly explained that most of the deaths in Batala were due to heart attacks and not linked with spurious liquor at all. It was only later that the police learned that she was one of the suppliers. During the arrests, it was also learned that one of the 2 prime accused in supplying the chemical and running the larger network was also in Punjab police's custody since the 9th of July. Gurpal Singh and Rajpal Singh are 2 brothers who allegedly supplied the chemical to these districts. One of the 2, Gurpal, was arrested in Filor on the 9th of July with nearly 4,000 litres of the spirit. Around 17 cases have been registered against the brothers dating back to 2002. While Gurpal has been arrested now, Rajpal is still on the run. Both Jaswant Singh and Gurpal were arrested by the Punjab police earlier in May and in July respectively, but these 2 managed to get bail. A police officer told the Indian Express, and I quote, "If the police had properly investigated Jaswant Singh's arrest, the racket could have been busted then itself.
Opposition parties in the state have attacked Chief Minister Amrinder Singh for not acting soon enough. Punjab Vidhan Sabha leader of opposition and Aam Aadmi Party MLA Harpal Singh Cheema, along with Shiromani Akali Dal President Sukhbir Singh Badal, have called for Amrinder Singh's resignation, accusing him of giving political patronage to the liquor mafia in the state. The state government has entrusted the task of a magisterial inquiry to senior IAS officer B. Pursartha, who is a divisional commissioner of Jalandhar Division, but this was rejected by MP Sunny Deol as an eyewash. According to the Indian Express, two Rajya Sabha MPs and Congress leaders are also critical of Captain Amrinder. In 2016, under the Badal regime in Punjab, a similar incident had occurred and more than 9 people died near Gurdaspur after consuming spurious liquor. So far, the Punjab government has declared 2 lakh rupees in compensation to the families of the dead. So, ये पंजाब के अंदर स्पूरियस लिकर की वजह से 112 लोगों का डेथ हुआ था. 3 डिस्ट्रिक्ट के अंदर अफेक्टेड हैं इसके विक्टिम, अमृतसर, तरन तरन एंड गुरदासपुर. मेजोरिटीज आर फ्रॉम पुअर सोशल इकोनॉमिक बैकग्राउंड, देर आर फार्म लेबरर्स. और ये इंसिडेंट ऐसा नहीं है कि कोई फर्स्ट इंसिडेंट हुआ है, यूनिक इंसिडेंट हुआ है, ऐसे बहुत सारे इंसिडेंट हुए हैं इन उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, इन केरला, इन गुजरात, इन बिहार, जहां पे न्यूमरस लोगों का डेथ हुआ है और ये सीरीज में अकर हो रहा है. कोविड 19 के टाइम पे सारा कुछ जब लॉकडाउन था, सो सम पीपल हु वर क्रोनिक अल्कोहलिक, दे वर डेस्परेटली कंज्यूमिंग हैंड सैनिटाइजर, बिकॉज उनको उनको ऐसा नॉलेज था कि हैंड सैनिटाइजर के अंदर 70% अल्कोहल होता है, तो वी शुड कंज्यूम इट. इलीगल लिकर, नकली दारू का नुकसान क्या होता है? इट विल रिजल्ट इन ब्लाइंडनेस, टिश्यू डैमेज, रिड्यूस्ड इम्यूनिटी फ्रॉम वायरस, बैक्टीरिया एंड अल्टीमेटली डेथ. कमर्शियल एल्कोहल बहुत एक्सपेंसिव है, बिकॉज रेस्पेक्टिव स्टेट गवर्नमेंट, उनका मेजर इनकम होता है एल्कोहल से, तो उसके ऊपर टैक्स इम्पोज करती है, तो कमर्शियल एल्कोहल ज्यादा एक्सपेंसिव हो जाता है. डेट्स वाई पीपल कंज्यूम लोकल, देसी जो एल्कोहल होता है उसको कंज्यूम करते हैं. एंड करप्ट ब्यूरोक्रेसी, डेट इज पुलिस, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, इवन इन कोल्यूजन विथ पोलिटिकल लीडर्स, वो इलीगल लिकर सप्लाई करते हैं और उसके अंदर हम टॉक्सिक मिथेनॉल यूज करते हैं इन केस ऑफ इथेनॉल, तो ऐसे उसकी वजह से लोगों को हेल्थ प्रॉब्लम भी होता है एंड काफी डेथ भी अकर होता है. तो लिकर जो ओरिजिनल लिकर है या फिर गुड लिकर है उसका प्राइस हाई होता है, सो पुअर पीपल कैन नॉट अफोर्ड इट, सो पुअर पीपल उसको सब्स्टिट्यूट करते हैं बाय कंट्री मेड लिकर, इलीगल लिकर, और जिससे उनके हेल्थ को नुकसान होता है, अल्टीमेटली डेथ होता है. कितने स्टेट में, जैसे गुजरात ड्राई स्टेट है, यहाँ पे अल्कोहल कम्प्लीटली बैन है, बट देन ऑल्सो आप देखोगे तो अंडरग्राउंड एक ह्यूज नेटवर्क चल रहा है. और इंडिया में सबसे ज्यादा अगर हुच ट्रेजेडी से, इलीगल लिकर से किसी स्टेट में डेथ होता है तो डेट इज सेकेंड गुजरात, सेकेंड मोस्ट गुजरात में हो रहा है. सो यहाँ पे तो लिकर मिल नहीं रहा है, लीगली अनअवेलेबल है, बट फिर भी क्यों अकर हो रहा है? तो एक स्ट्रॉन्ग नेटवर्क है, इन कल्यूजन विथ पुलिस, इन कल्यूजन विथ डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, इन कल्यूजन विथ पॉलिटिकल पार्टीज, और जिसकी वजह से ये पूरा नेटवर्क चल रहा है. एल्कोहलिज्म का रीजन क्या है? तो एक रीजन होता है पीयर प्रेशर. मैं अपने फ्रेंड्स के साथ बैठा हूँ, मैं अपने रिलेटिव के साथ बैठा हूँ, सारे लोग दारू पी रहे हैं, एवरीबडी इज फीलिंग कूल, तो अपने आप को कूल दिखाने के चक्कर में भी हम पीते हैं, तो डेट इज अ पीयर प्रेशर. दूसरा एक थ्रिल होता है इन यंग एज, आपको ऐसा लगता है कि यू शुड एक्सपेरिमेंट विथ लॉट्स ऑफ थिंग, तो थ्रिल के लिए भी हम एल्कोहल कंज्यूम करते हैं. एल्कोहल को हम सेलिब्रेशन के लिए भी यूज करते हैं, इफ वी अचीव समथिंग वेरी सब्सटेंशियल इन आवर लाइफ, एंड एल्कोहल को हम स्ट्रेस बूस्टर की तरह भी यूज करते हैं. मींस वी जस्ट नीड एन एक्सक्यूज, वी आर हैप्पी, ओके वी विल कंज्यूम एल्कोहल, वी आर स्ट्रेसफुल, वी विल कंज्यूम एल्कोहल. और कुछ लोगों का नेचुरल इंक्लिनेशन होता है टुवर्ड्स इंटॉक्सिकेशन, बिकॉज दे ऑलवेज वॉन्ट टू लिव इन इल्यूजनरी वर्ल्ड, तो इसके वजह से इंटॉक्सिकेशन की तरफ उनका नेचुरल इंक्लिनेशन होता है. एल्कोहलिज्म से प्रॉब्लम क्या होगा? ये होम बजट को इम्पैक्ट करता है.
हमारे अहमदाबाद ऑफिस पे एक अंकल साफ सफाई करने वाले आते हैं, तो उनकी वाइफ ने एक दिन हमें कंप्लेन किया कि आप जब मंथली सैलरी देते हो तो इनको मत दिया करो, अदरवाइज ये क्या करते हैं कि ये दारू पीने जाते हैं और पूरा का पूरा पैसा खत्म कर देते हैं, तो आप हमें दिया करो। तो फिर उसके बाद से हम उनके वाइफ को पेमेंट देने लगे। तो ये होम बजट को इम्पैक्ट करता है, बिकॉज जो एल्कोहलिक है पूरा का पूरा पैसा उसमें खत्म कर देता है, तो फीमेल के रिक्वायरमेंट फुलफिल नहीं होते हैं, चाइल्ड का रिक्वायरमेंट फुलफिल नहीं होता, चाइल्ड को वो बच्चे को स्कूल नहीं भेज पाते हैं, उसको प्रॉपर फूड नहीं दे पाते हैं, देन डोमेस्टिक वॉयलेंस वो करता है, बिकॉज जो एल्कोहलिक होता है वो मनी का शॉर्टेज फेस करेगा, और जब वो मनी का शॉर्टेज फेस करेगा घर के अंदर चोरी करेगा, फीमेल के साथ वो एब्यूजिव लैंग्वेज यूज करेगा, और इनकेस वो डोमेस्टिक वॉयलेंस भी करेगा, और प्लस वो वर्क भी नहीं करता तो उसके पास इनकम भी नहीं आएगा, ये उसके हेल्थ को इम्पैक्ट करेगी, क्राइम रेट लेके आएगा। एक रिलेशन है, नॉट डायरेक्ट रिलेशन बट इनडायरेक्ट रिलेशन, जहां पे एल्कोहल बहुत ओपनली मिलता है वहां पे क्राइम रेट हाई है। रीजन, जब हम ऐसे एल्कोहल या किसी टॉक्सिकेटिंग ड्रिंक के इन्फ्लुएंस में होते हैं तो वी आर नॉट इनटू आवर सेंसेस, एंड देन हम क्राइम या रॉन्ग एक्टिविटी को कमिट करते हैं, लेबर प्रोडक्टिविटी हमारा रिड्यूस हो जाता है डे बाय डे, बिकॉज वी आर नॉट इनटू रियल वर्ल्ड, वी आर इनटू इल्यूजनरी वर्ल्ड। ये सोसाइटी का सोशल कैपिटल को रिड्यूस करता है, सोशल कैपिटल को डिस्टर्ब करता है। सोशल कैपिटल मींस फ्रेंडलीनेस बिटवीन पीपल, म्यूचुअल ट्रस्ट बिटवीन पीपल, बट जो एल्कोहल है वो सोसाइटी के साथ कन्फ्लिक्ट में आता है और सोसाइटी का पूरा माहौल बिगाड़ता है, तो दैट इज नोन एज सोशल कैपिटल। एंड देर इज सोशल स्टिग्मा एसोसिएटेड विद एल्कोहल। सपोज करो कि कोई एल्कोहलिक है और वो आपको कोई सजेशन देता है, तो यू विल नॉट बिलीव ऑन हिस और हर सजेशन, बिकॉज आपको लगता है कि यार छोड़ो ना, ये तो खुद बेवड़ा है, दारूडिया है, वो हमें सजेशन देगा तो हमें क्यों मानना चाहिए। सो इट अमाउंट टू लॉस ऑफ इंडिविजुअल क्रेडिबिलिटी। सो दिस आर द प्रॉब्लम एसोसिएटेड विद एल्कोहलिज्म। अब इस प्रॉब्लम को हम ठीक कैसे कर सकते हैं? एक, हम एब्सेंटिज्म को प्रमोट कर सकते हैं, तो वो कैसे? रिलीजियस लीडर लोगों को बताएं कि एल्कोहल कंज्यूम करना डेट इज नॉट राइट थिंग, डेट इज अ रॉन्ग थिंग, यू शुडंट कंज्यूम एल्कोहल। सो एब्सेंटिज्म को प्रमोट करना चाहिए थ्रू रिलीजियस एक्टिविटी बाय रिलीजियस लीडर। दूसरा, एजुकेशन से हमें एब्सेंटिज्म को प्रमोट करना चाहिए, हमें लोगों को बताना चाहिए कि एल्कोहलिज्म इज अ बैड, उसका हेल्थ पे ये नेगेटिव इन्फ्लुएंस होता है। बट अगेन एजुकेशनल क्वेश्चनेबल है, बिकॉज इंडिया में सबसे हाईएस्ट लिटरेट स्टेट है केरला, एंड सबसे ज्यादा पर कैपिटा एल्कोहल किसी स्टेट में कंज्यूम होता है तो डेट इज केरला। सो केरला इज अ मोस्ट लिटरेट स्टेट, बट देन ऑल्सो पर कैपिटा मीन्स टोटल कंजम्पशन ऑफ एल्कोहल इन ए स्टेट डिवाइडेड बाई टोटल पॉपुलेशन, तो पर कैपिटा इज हाइएस्ट इन केरला, ऑल्दो इट इज मोस्ट लिटरेट स्टेट ऑफ कंट्री। देन रिहैबिलेशन प्रोग्राम हमें करना चाहिए सो डेट उनका जो एल्कोहल का हैबिट है उसको हम निकाल पाए, बिकॉज एक बार ये हैबिट किसी को लग जाता है तो ये बहुत डिफिकल्ट होता है उस हैबिट को लेट गो करना। गवर्नमेंट को रेगुलेट करना चाहिए क्वालिटी ऑफ लीगल एल्कोहलिक ड्रिंक, एंड गवर्नमेंट को इसके ऊपर टैक्स भी कम इम्पोज करना चाहिए सो डेट इट इज अवेलेबल टू एवरीवन इन अफोर्डेबल प्राइस। एंड गवर्नमेंट अगर ऐसा करे तो इसका क्वांटिटी भी रेगुलेट करे तो भी ठीक रहेगा, कि लाइक डेली यू कैन कंज्यूम दिस मच अमाउंट ऑफ एल्कोहल जो परमिसेबल है। एक्टिवली ट्रेसिंग एंड ट्रैकिंग इलीगल एल्कोहल, अभी हमने वीडियो में देखा था 9 मई को दो लोगों को अरेस्ट किया गया था, अगर उनको हम प्रॉपर वे में क्वेश्चनिंग करते हैं तो शायद ये हूज ट्रेजेडी पंजाब में अभी नहीं होता। तो एक्टिवली हमें ट्रेस करना है, ट्रैक करना है इलीगल एल्कोहल को थ्रू कॉपरेशन फ्रॉम कम्युनिटी, पर्टिकुलरली फ्रॉम वुमेन ग्रुप। बिहार के अंदर 2 साल पहले एल्कोहल को वहाँ के चीफ मिनिस्टर ने बैन कर दिया, और वहाँ पे उन्होंने कम्युनिटी को कहा कि अगर यहाँ पे कोई शराब का ठेका है या कोई लीकर सेल कर रहा है तो आप पुलिस को इन्फॉर्म करो एंड पुलिस विल टेक अ स्ट्रॉन्ग एक्शन। तो हमें कम्युनिटी का सपोर्ट लेना चाहिए, बिकॉज पुलिस कैन नॉट गो एवरीवेयर बट कम्युनिटी इज प्रेजेंट एवरीवेयर। इन्वॉल्व कैपेबिलिटी ऑफ हेल्थ सिस्टम इन एवरी डिस्ट्रिक्ट सो डैट वी कैन रिड्यूस द डैमेज फ्रॉम मिथेनॉल थ्रू
इमीडिएट सिंपल डी टॉक्सिफिकेशन थेरेपी। सो हर एक डिस्ट्रिक्ट में प्रॉपर अगर हेल्थ केयर फैसिलिटी होगा तो अगर कुछ ऐसा केस आता है तो इमीडिएट हम डी टॉक्सिफिकेशन कर पाएंगे। सो दिस इज ऑल अबाउट एल्कोहलिज्म। इसमें कुछ डाउट है देन यू कैन आस्क। अगर